So, hello everyone, welcome to such an universe. So, hey, morning everyone. तो आज ମୁଁ ଆଉ ଗୋଟେ ପିକନିକ୍ ଯାଉଛି, ଫ୍ୟାମିଲି ପିକନିକ୍ ଅଛି। ଏବେ ବାଜିଛି ସକାଳର ସେଇ 6ଟା। ତ ଏବେ ବାହାରିକି ଯାଉଛୁ, ମମି ଆଉ ମୁଁ ଯାଉଛୁ 2 ନମ୍ବରରୁ ବସ୍ରେ ଅଛି। ଚାଲନ୍ତୁ ଦେଖାଉଛି ଆଗକୁ ପହଞ୍ଚି। ତ ଏବେ ଆସିକି ମୁଁ ପହଞ୍ଚି ଯାଇଛି, ଏଇଟା ଅଛି ଜର୍ମାନୀ କ୍ଲବ୍ ସାମ୍ନାରେ। ଏବେ ବସ୍ ପାଇଁ ୱେଟ୍ କରୁଛୁ, ସମସ୍ତେ ବି ଆସିନାହାନ୍ତି, ଆସୁଛନ୍ତି ଧୀରେ ଧୀରେ। ତ ବସ୍ ଏବେ ଜଷ୍ଟ ଆସିକି ପହଞ୍ଚି ଯାଇଛି, ସମସ୍ତେ ବି ପାଖାପାଖି ଆସି ସାରିଲେଣି। ତ ଆମେ ବାହାରିବୁ ସବୁ। आसिक आम लोकेशन रे पहुँची गलु जस्ट। तापर सब भोक लगुला बहुत जोरसे, तो आम सब ब्रेकफास्ट करुँच, मुझे कर सारे। तापर आम जीवु कौटी पाखापाखि कौन अच्छी बुलायापी, देखु था। है ना आओ बतलाई थी जाने के लिए नंगे पाँव बहुत थक गए हम, बहुत थक गए। कौन टा हाँ हाँ देखो अभी हम पार्क जा रहे हैं, इतना कष्ट करके जा रहे हैं, अब पूछो ही मत। देखो चप्पल पकड़ के जा रहे हैं हम, इतना जंगल के अंदर है पार्क। ये है पानी दिखाई दे रहा है, देखो अच्छे से देखो, ये पानी मैं एक जूस दे दूँ, पी लो, जिसको जो दिखाई दे रहा है पी लो। मैं तुझे दे दूँगी थोड़ा। अब वैसे भी तो प्यास लग रही है, लेकिन पानी पी नहीं सकते, लेकिन क्योंकि ये पानी बहुत घटिया पानी है। जंगल भितर
5 ରୁ 6 किलोमीटर कठिन परिश्रम पर आम आसिक दुर्लभ पार्क भितर पहुँचीचु। देखा जाओ कौन अच्छी या भितर सब देखु। तो पार्क भितर ये किसी सेमती खास नहीं, तो छुआ मान बस खेलिया किसी जमती कि आपण मैंने सब जानी मुझे आज पिकनिक आसती। ଏବେ ଆମେ ଆସିଛୁ ବୋଟିଂ କରିବା ପାଇଁ। ତ ଆମେ ବୋଟିଂ କରିବାକୁ ଆସିଥିଲୁ, ବଟ୍ ଏମାନଙ୍କର ଏଠି ରୁଲ୍ ଅଛି କି ବୋଟିଂ କରିବାକୁ ହେଲେ ଗୋଟେ ଦିନ ଆଗରୁ ଆସି ବୁକିଂ କରିବାକୁ ପଡ଼ିବ। ତ ବୋଟିଂ चिकन टिकान भूख लगे तो खाना पड़ेगा। 5 बज गया ना।